मुंह में छाले हो, बुखार हो, फीवर हो, खांसी जुकाम कोई भी हो, कहीं पेट में गैस हो, तो आप फीवर में ये दलिया बनाएं। बहुत ही बढ़िया दलिया है, बहुत ही ये फायदा करता है फ्रेंड्स। इस तरह से आप दलिया बिल्कुल तैयार हो चुका है। दलिया बनाएं और आप भी खाएं, अपनों को भी खिलाएं। अस्वस्थ है तब भी खा सकते हैं फ्रेंड्स। हेलो फ्रेंड्स, आज हम दलिया बना रहे हैं। दलिया रोस्ट कर रही हूँ मैं, और मेरे पास छोटी इलायची है। इसके अंदर थोड़ी सी छोटी इलायची डालेंगे। ये छोटी इलायची है, आप बड़ी इलायची भी डाल सकते हैं। और मैंने ये इलायची पहले से ही पीस के रखी हुई है, मिक्सी के अंदर ग्राइंड किया हुआ इसको। तो ये दलिया मैं रोस्ट कर रही हूँ फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं दलिया को मैं घी के अंदर रोस्ट नहीं कर रही, क्योंकि घी के अंदर रोस्ट करने से थोड़ा रिच हो जाता है। किसी को फीवर हो, खांसी हो, जुकाम हो, मुंह में छाले हो, तो दलिया बहुत ही परफेक्ट है। तो फ्रेंड्स, मैंने ये दलिया रोस्ट कर रही हूँ, अच्छे से भून रही हूँ, और इसमें घी बिल्कुल भी नहीं डाला है, और छोटी इलायची पाउडर डाल लिया है थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग, खुशबू के लिए। और थोड़ा सा मैंने बड़ी इलायची पाउडर डाला, एक चुटकी। तो इसको अच्छे से रोस्ट कर लूँगी, हल्का ब्राउन होने तक भून लूँगी अच्छे से। तो मैंने थोड़ा सा कर लिया, थोड़ा और कर लेती हूँ। दलिया हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स। खाना नहीं खाना चाहते, गैस की प्रॉब्लम है, कुछ भी है, आप दलिया बना लीजिए और खाएं। और ये दलिया भुना हुआ दलिया है, और इसके अंदर मैं पानी डाल दूँगी। जितना मैंने दलिया लिया है उसका 6 गुना पानी डाल के मैं इसको बॉईल कर लूँगी। पहले मैं इसको रोस्ट कर रही हूँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। जितना दलिया होता है उसका 6 गुना पानी ले लें, या 8 गुना पानी ले लें। अगर थोड़ा पतला खाना है तो 8 गुना पानी ले लें, थोड़ा थिक खाना है तो 6 गुना पानी ले लें। और जितना दलिया है उतनी शुगर डाल लें। अगर आप शुगर नहीं भी डालना चाहते तो आप नमक और काली मिर्च भी डाल सकते हैं। मैं इस वक्त मीठा बनाने वाली हूँ दलिए को, और ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है, बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। छोटी इलायची दाना डाला है, और इसके अंदर मैं 6 गुना पानी डाल देती हूँ। गैस को मैंने कम कर दिया, जल ना जाए। तो फ्रेंड्स, मैं इसके अंदर ये 3 गिलास पानी डाल चुकी हूँ, ये वाले। तो इतना पानी है। अगर पानी कम लगेगा तो दोबारा गर्म करके फिर डाल देंगे। मैं थोड़ा सा और डाल ही देती हूँ, क्योंकि जो दलिया पानी पी जाता है फूलने के लिए। अभी इसको बॉईल करना है, अभी शुगर नहीं डालनी, जब दलिया बन जाएगा तब शुगर डालनी है। तो फ्रेंड्स, मैंने सीटी लगा दी है। इस तरह से मैं गैस थोड़ा पहले तेज करूँगी, फिर इसकी आंच को कम कर दूँगी। बस दलिया का ध्यान रखना है कि ये पानी सीटी से बाहर ना निकले। तो 2 सीटी तक तो पास ही खड़े रहना है फ्रेंड्स। उसके बाद इसको आंच को धीमी करके पका लेना है 15-20 मिनट तक। मेरी अभी आंच तेज है, सीटी बजने की मैं इंतज़ार कर रही हूँ। 2 सीटी बजेगी तो मैं आंच धीमी कर दूँगी। पर इतना ख्याल रखेंगे कि पानी इतना ज़्यादा भी ना हो कि सीटी से बाहर आना शुरू हो जाए, उससे पूरी किचन गंदी हो जाती है फ्रेंड्स। तो दलिया बनने तक हम इंतज़ार करते हैं फ्रेंड्स। ये आप देख रहे हैं दलिया बनते बनते ये पानी ऊपर आना शुरू हो गया था, ये ढक्कन सारा गंदा हो गया। इसका कारण क्या है? ये जो दलिया होता है ना, इसके अंदर फंस जाता है। आप देख सकते हैं कि जब दलिया इस तरह फंस जाए, पानी सीटी के ऊपर आना शुरू हो जाए, इस तरह से ढक्कन गंदा होना शुरू हो जाए, तो आप गैस को एकदम से बंद कर दें। बंद करके ठंडा होने के बाद चेक करें, ढक्कन गंदा हो रहा है, पानी ऊपर आ रहा है। तो ये जो दलिया होता है ना, दाने दाने छोटे छोटे दाने होते हैं, वो इस तरह से फंस जाते हैं सीटी के आसपास और सीटी के अंदर। अब इसको साफ़ करने का तरीका यही है, गैस बंद कर दें, ज़्यादा सीटियाँ ना बजाएं, ताकि किचन गंदी ना हो जाए। तो इसको हम पानी में धो लेंगे, पानी ड्रेन करेंगे, ऊपर से इसको धो लेंगे अच्छे से। ये सीटी क्लियर हो गई एकदम से। तो क्लियर कर लेंगे अच्छे से। पानी को, टैप को बंद कर देते हैं, हल्के से छान लेते हैं ताकि दोबारा से ना फंसे। और देखिए, इस तरह से धो लें और फिर ढक्कन लगा लें।
ढक्कन को फिर से बंद कर देते हैं। फ्रेंड मैंने ढक्कन लगा दिया, अब सीटी बजने वाली, बस मैंने गैस को सिम कर दिया ताकि फिर से पानी ढक्कन के ऊपर ना आए और हमारी किचन गंदी ना हो जाए। पूरा ऊपर उछलता है पानी अच्छे से और किचन पूरी गंदी होती है। मैं अब एक बार किचन साफ़ कर चुकी हूँ। तो फ्रेंड इस तरह से जैसे पानी ऊपर आए रिस्क ना लें, गैस बंद कर दें और ठंडा होने दें और सीटी अच्छे से स्टीम निकल जाने दें। और ढक्कन को जिस तरह से मैंने अभी ड्रेन किया थोड़ा पानी से, आप इस तरह से थोक के फिर से लगा लें और गैस सिम पे ही रखें। तो फ्रेंड दलिया बन चुका है, गैस मैंने भी बंद की हुई है। गैस ऑन कर लेती हूँ। अब इसके अंदर शुगर डाल देते हैं। एक छोटी कड़छी है, ये मैं शुगर डाल रही हूँ इसके अंदर। शुगर डाल के हिला देते हैं। जितना आपको मीठा पसंद हो उतना डाल लें। अगर आप मीठा नहीं डालना चाहते तो थोड़ी सी काली मिर्च और नमक डाल सकते हैं। तो बस इसको एक विसल और लगवा देती हूँ। दलिया मेरा बन चुका है, तैयार है। थैंक यू सो मच।